फील करन अच्छा फील करन ते तुहाडा सांस नॉर्मल होया तुहानू लगदा नहीं तुसी दसो मेरे कहण के पट्टियां खिंच पई सी ते सांस कैसा फील करदे अगे नाल ठीक ते जदों तुरदे उदों सांस ज्यादा वैसे बैठे शिंद्रा रखला सांस की बीमारी छोड़ फेफड़ों की एलर्जी चली जाए फेफड़ों की एलर्जी चली जाए शिंद्रा रखला सांस का प्रॉब्लम जाए पट्टों का खिंचाव तूने ठीक कर दिया तेरा शुक्र। आप ना जल्दी जल्दी चल कर दिखाएं सबको जरा थोड़ा साइड पे हो जाए इसको बेटा बैठ जाए बेटा आप इधर बैठ जाए दुआ कर दी आपके बैठ जाओ अच्छा बैठ जाओ इधर बैठ जाओ अभी मैं दुआ करती हूँ थोड़ा इधर चले चले जल्दी अच्छी तरह चेक करें अपने आप को कितनी देर तो बेटा मसला है ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹ ਦਾ 6 ਸਾਲ ਤੋਂ ਤੇ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਦੇ ਆਏ ਆ ਤੇ ਹੁਣ ਦੁਆ ਕਰਵਾਈ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਬਿਹਤਰ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਆ ਤੈਨੂੰ ਫੀਲ ਹੋਣ ਡਿਆ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਨੂੰ ਸੀਨਾ ਜਾਣ ਡਿਆ ਜਿੱਦਾਂ ਖਲੋਤਾ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਡਿਆ ਲੱਤਾਂ प्रेज़ अल्लाह खुदावंद की तारीफ हो हम जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करके जो हर रोज अजीब मौजज़ात करता है तारीफ है यीशु के लिए हालेलुया आमीन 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 आमीन। जी मेरी बेटी आपकी सांस का प्रॉब्लम कब से था 6 साल तो बेटा आप हालेलुया खुदावंद की तारीफ हो हम जिंदा खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। ये बेटी 6 साल से सांस की मर्ज में मुब्तला थी जैसे खुदा की खातमा से दुआ करवाई ये बेटी बता रही है कि मैं अच्छी हूँ हालेलुया खुदावंद की तारीफ हो। जी मेरी बेटी खुदावंद आपके साथ हो तो आप बिल्कुल अच्छी